देखिए दोस्तों, आज मैं जो है अदरक और जो है दूब है, तुलसी का पत्ता है, दालचीनी है, काली मिर्च है, इसका काढ़ा तैयार कर रहा हूँ दोस्तों। ये सर्दी जुकाम में बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़ा है। देखिए दोस्तों, काढ़ा मेरा तैयार हो रहा है। ये सुबह का काढ़ा है दोस्तों। इसे आप ग्रीन टी भी कह सकते हैं। बहुत सी स्वास्थ्य में लाभकारी होता है दोस्तों। इसमें जो है अदरक है, तुलसी है, दूब है, काली मिर्च है दोस्तों, और अदरक का टुकड़ा है छोटा सा दोस्तों। इसमें दालचीनी भी है। यह काढ़ा जो है दोस्तों खांसी, सर्दी, जुकाम में बहुत ही फ़ायदा करता है। इसका सेवन करने से खांसी जुकाम होता ही नहीं है दोस्तों। अगर होता भी है तो ठीक हो जाता है दोस्तों। काढ़ा पक रहा है, देखिए तैयार हो वाला है दोस्तों। मैं जानता हूँ कि यह वीडियो लोग पीने नहीं चाहते, देखना भी नहीं चाहते। इसे पीने की बात छोड़िए दोस्तों, इस काढ़े को लोग देखना पसंद नहीं करते हैं। बड़े दुख के साथ मैं कह रहा हूँ दोस्तों, यह जो है अद्भुत काढ़ा है। इससे बीमारी तो करीब नहीं आएगी, जो बीमारी होगी वो भी ठीक होगी धीरे धीरे दोस्तों। ये हर्बल टी है। इसका लाभ मैं बरसों से ले रहा हूँ और पूरी तरह से स्वस्थ हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों, काढ़ा जो है पक रहा है दोस्तों। अपने हिसाब से इसमें जो है चीनी भी मिला सकते हैं, गुड़ भी मिला सकते हैं, हनी भी मिला के पी सकते हैं दोस्तों। जैसे आपको पसंद हो यह काढ़ा आप पी सकते हैं। शुगर के मरीज चीनी और गुड़ का प्रयोग न करें दोस्तों। काढ़ा दोस्तों पक के तैयार हो चुका है। देखिए दोस्तों, काढ़ा मेरा तो है तैयार हो चुका है। यह दोस्तों एक हफ्ते के लिए यह जो है आपकी प्रतिरोधक क्षमता को बरकरार रखेगी। कोई भी वायरस, कोई भी खांसी, जुकाम, सर्दी, बरसात के वायरस आपके शरीर को टच नहीं कर पाएंगे दोस्तों। ये ठंडा होने के बाद मैं इसका सेवन करूंगा दोस्तों। अगर मेरा रेसिपी, मेरा काढ़ा पसंद आया हो दोस्तों, तो आप इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखें। उसमें हर पत्तियों के काढ़े उसमें मौजूद हैं दोस्तों। पूरी काढ़े की सीरीज है मेरे चैनल में दोस्तों। मेरे चैनल का नाम है स्वास्थ्य का खजाना। धन्यवाद।